बहू, हाँ माँ जी। तेरा दिमाग तो ठीक है? इतनी सुबह जल्दी उठ के क्या कर रही है? नींद नहीं आती है तुझे? आती है माँ जी, पर दीदी ने कहा था कि मेरे लिए सुबह जल्दी उठ कर खाना बना देना, मुझे ऑफिस जाना है। अच्छा ठीक है। अंजू, ए अंजू। क्या है मम्मी, क्यों सुबह सुबह परेशान कर रहे हो? भगवान से डर बेटा, परेशान मैं नहीं, भगवान करेगा तुझे जैसे तेरे काम है। अब मैंने क्या कर दिया जो सुबह सुबह चालू हो गए? क्योंकि तेरे काम ही ऐसे हैं। बहू को काम पे लगा के खुद यहाँ कुंभकर्ण की नींद ले रही है। कुछ तो शर्म कर ले, उठ के जरा बहू के साथ हाथी बटा ले। मम्मी आपको पता है ना, मैं सुबह जल्दी उठती हूँ तो मेरा सिर दुखने लग जाता है। अच्छा, इमोशनल ड्रामा। पर बेटा ये ड्रामा यहाँ नहीं